गाइस, आप सभी लोग कैसे हैं? और ये देखेंगे यहाँ टैलेंट छिपा नहीं रहता, छुपता है। बिल्कुल इन्होंने छुपा है भाई हमारा टैलेंट। आगे थी गेंद, दुबली थी और बैट के लगाया 6 रन। वन टप कैसे पड़ा? ऐसे ही वन टप मार देंगे इसमें। एक और छक्का मेरे आपसे संभल रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो सब्सक्राइब लाइक करके इसको वन टप पे होगा, इसको तो मैं वन टप दूंगा। गाड़ी मर गया। अपने आप के लिए बॉल को ऊपर उछाला और दूसरे मौके पे गलती नहीं करी। बहुत डैमेज पड़ा इसको। कोई नहीं, आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर आरसीबी को
इसके खिलाफ एक करना है इस से बहुत ज़्यादा जरूरी है। देखिए करना है मैं वो कहानी पे आता हूँ। मुश्किल वाले कर